हेलो गाइस, आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं आर्टिक फॉक्स का गेमिंग माउस। तो हम खोल के देखते हैं इसको। बॉक्स के अंदर सब माउस मिलता है। ये माउस यूएसबी केबल, ये है माउस, ये कर्सर, राइट लेफ्ट। चलो इसको प्लग इन करते हैं। ये देखिए, लाइट आ चुकी है इसमें।